पर मुझे भी खाना खाना ही नहीं, पहले नहीं खाता ये अच्छा चाहिए। वाह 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 वाह, मजा आ गया, बहुत बढ़िया। अरे अरे ये क्या हो रहा है मेरे साथ, ये ओहो पेट मेरा भर रहा है या ओहो मैं बर्गर खाऊंगा, ये आइसक्रीम, ओहो ओहो मैं आइसक्रीम खाऊंगी, नहीं मुझे नहीं अच्छा लगा, मेरा पेट भर गया, अब नहीं खाऊंगी मैं दूसरा कुछ खाऊंगी। अब इधर मेरे को तो लूडो खेलना है, ये यहाँ पर रखा लूडो और लूडो यहाँ पर लाए, यहाँ पर लूडो, अब यहाँ पर मैं लूडो खेलता हूँ। अब मुझे भी भूख लगी है, मैं ये खाऊंगा मैं पहले, इसे खाऊं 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 ना खाऊं खा लूं, नहीं ये अब मैं मिर्ची खाता हूँ, मिर्ची बहुत तीखी थी, अरे नहीं ये क्या हो रहा है, ओहो अरे मिर्ची बहुत तीखी थी, अब ये खाऊंगा मैं, ओहो मजा आ गया, ओहो ये क्या हुआ, अरे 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 अब मैं इसको खाऊंगा, ओहो मजा आ गया, अब मैं कुछ नहीं खाऊंगा, मेरा पेट भर गया। यहाँ पे मुझे कुछ खेलना है, यहाँ पर जमीन पे मैं जमीन खोद रहा हूँ, यहाँ पर खेत में मुझे खेलना है, मुझे जमीन में बहुत अच्छा लगता है खेलना, यहाँ पर ये और मैं जाऊँगा इसके पास, और मेरा ये अब मुझे पेड़ों की कुछ सफाई करनी है, मैं पेड़ को साफ करता हूँ, यहाँ पर पेड़ साफ करते हुए मैं यहाँ पर पेड़ साफ कर रहा हूँ, यहाँ पर मुझे कुछ बनाना है, ये नीचे आया, ओहो बहुत अच्छा, ये बन रहा है ऑमलेट, ये फिर मैंने ऊपर फेंका फिर नीचे आया, ये मजा आ रहा है, ये यहाँ पर मजा आ रहा है, ये मैंने इसको तो साफ अरे मेरे को अरे यार बच्चों अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को, मिलते हैं। अब मैं दूसरी तरफ यहाँ पर मैंने सफाई कर लिया, ये चैनल को सब्सक्राइब कर देना प्लीज बच्चों। यहाँ पर ये क्या है, इसको लगा दिए, कितना बच्चों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, मैं गिटार में बाय बाय। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, मैं बिल्ली, स्वागत है। आज हम जा रहे हैं बाहर घूमने, यहाँ पर देखिए क्या है, हमें गिटार बजाने लगा, मजा आ रहा है, ओहो ये देखो गिटार कितना अच्छा मैं बजा लेता हूँ, बहुत बढ़िया, ये आपको मजा आया, मुझे तो भूख लगी है, कुछ खाते हैं, यहाँ पर क्या है, ये आहा मजा आ गई, मजा बढ़िया, ओहो इसमें क्या था, ओहो मैं तो सही हूँ, यहाँ पर मैं खाऊंगा बनाना हो खाने खाना मजा आ गया, ये ओहो मजा आ गया, इसको खाता हूँ, बहुत बढ़िया, अब मुझे नहीं खाना है, खाना है चॉकलेट खाऊंगा मैं, ये चॉकलेट गया, बहुत अच्छा चॉकलेट होगा, क्या बढ़िया चॉकलेट था, चीज खाऊंगा, यहाँ पर चीज खा लिया, उसके बाद मेरा पेट गया भर, अब मुझे नहीं खाना, अब मैं कुछ और करता हूँ।